नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप लोग देख रहे हैं डीपी के यूट्यूबर यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईफोन XR के बारे में। अगर आप इस फोन को लेने जा रहे हैं तो ये वीडियो पूरी देखिएगा। इसमें एक प्रॉब्लम है जो आपको शुरू में भी मिलेगी और इन फ्यूचर अगर आपने कोई गलती कर दी, अगर वो प्रॉब्लम बढ़ गई तो आपको ज़्यादा दिक्कत होगी। और वो प्रॉब्लम है भी नहीं भी है कुछ लोगों के लिए। ये है प्रॉब्लम स्पीकर को लेकर के। अगर आप लाउड सुनते हैं अपने फ़ोन में म्यूज़िक और बिना ईयरफोन्स के सुनना पसंद करते हैं, और मोस्टली आजकल जो लोग हैं वो रील्स देखते हैं यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, अपने जो शॉर्ट वीडियोस आप लोग देखते हो, तो वहाँ पे आपको चाहिए स्पीकर। क्योंकि जो वीडियोस होती है उनमें वॉइस होती है, लिपसिंग ही होती है, तो आपको म्यूजिक सुनने के लिए आपको चाहिए होता है स्पीकर। आईफोन XR का स्पीकर बहुत ही खराब है, ये बात सच है। अगर आप एक नया भी फोन लेने जा रहे हो वहां पर भी आप लोग चेक कर लेना। स्पीकर खराब से मतलब मेरा ये है कि लाउड नहीं है, बहुत ही कम आवाज है, 6S से भी कम आवाज है इसमें। आपको कंपैरिजन भी दिखाऊंगा इस वीडियो में। 6S में प्ले करूंगा और इसमें प्ले करूंगा, आपको साफ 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 नजर आ जाएगा कि आवाज कितनी किसकी बढ़िया है। अगर आप नया फोन लेने जा रहे हैं तो ये चीज याद रखिएगा। आप लोगों को कह रहे थे कि 6S की वीडियो नहीं देखूंगा, सो प्लीज कुछ दिन तक आप लोगों को XR और ऐसे की वीडियो मिलेंगी इस चैनल पर। तो अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहेंगी। सो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईफोन XR की एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम के बारे में जो मुझे फेस करने को पड़ रही है। और मुझे ये प्रॉब्लम हुई है इस आईफोन XR में, ना कि आईफोन SE में। और मेरे पास ये 6S है जो कि 2 साल होने वाले हैं इसको। इन 2 सालों में जो प्रॉब्लम फेस करने को नहीं पड़ी वो मात्र इसमें फेस करने को पड़ गई मुझे कुछ ही साल में। कुछ ही क्या, मात्र 1 साल में एक मैं बोल सकता हूँ इसको। और इससे ज़्यादा ये फ़ोन यूज़ करता हूँ मैं, और इससे ज़्यादा ये फ़ोन यूज़ भी हुआ है। तो उसके बावजूद इस फ़ोन में ये प्रॉब्लम क्यों आ गई है, उस प्रॉब्लम के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आप इस फ़ोन को लेना चाहते हो, आईफोन XR लेना जा रहे हो, नया खरीदने जा रहे हो, तो भी ये वीडियो आपके काम की होगी। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि एप्पल से रिलेटेड आपको ऐसी भी वीडियोस मिलती रहेंगी। तो यहाँ पे आप लोगों को पता होगा गाइस कि मैंने इसको सेकेंड हैंड खरीदा था अपने फ्रेंड से। और वो फ्रेंड जो था वो बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करता था फ़ोन को, बहुत ही कम फ़ोन यूज़ करता था वो। उसके बावजूद इसमें जो प्रॉब्लम क्या है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे फिजिकल कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ना ही कोई सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है। फिजिकल प्रॉब्लम बोल सकते हो, हार्डवेयर प्रॉब्लम बोल सकते हो। वो प्रॉब्लम क्या है गाइस, अभी आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। और अगर आप इसको खरीदने जा रहे हो तो ये चीज़ हमेशा माइंड में रखिएगा कि इसमें मैं क्रोमा जाके ये चीज़ जो है चेक भी करके आया हूँ। क्या चीज़ है यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम है इसके लेफ्ट वाले स्पीकर में। अगर आप YouTube पे सर्च भी करते हो ना आईफोन XR लेफ्ट स्पीकर प्रॉब्लम, तो वहाँ पे हज़ारों वीडियोस आ जाएंगी। इसका मतलब ये है कि इसके स्पीकर में सच में प्रॉब्लम आ जाती है। कैसे देखना गाइज, अभी मैं सेम कोई चीज़ जो है अपने आईफोन 6S में प्ले करूंगा और वही सेम चीज़ आईफोन XR में प्ले करूंगा। आपको फ़र्क साफ नज़र आएगा कि इतना ज़्यादा फ़र्क कैसे हो सकता है यहाँ पे स्पीकर को लेकर के, जबकि ये आईफोन 6S कितना पुराना डिवाइस है गाइज। और यहाँ पे ये प्रॉब्लम तो है होनी चाहिए, क्योंकि ये तो बहुत पुराना मॉडल है और इसमें जो है गाइज बहुत पहले आया था। तो यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि हमारे आईफोन XR में प्रॉब्लम है। यहाँ पे हम चेक करेंगे कोई सॉन्ग, एक म्यूज़िक का, ठीक है, दोनों की वॉइस का कंपैरिजन करेंगे अभी यहाँ पे। और भी बहुत सारी बातें करने वाला हूँ मैं इस वीडियो में, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। यहाँ पे मैं सेम जो है म्यूज़िक प्ले करता हूँ ताकि जो है कोई फ़र्क ना रहे। तो यहाँ पे प्ले करूँगा मैं ट्रैवल का, ठीक है गाइस। तो सबसे पहले अभी आप लोग सुनेंगे ट्रैवल को, ठीक है। यहाँ से मैंने इसकी पूरी आवाज़ बढ़ा दी है और अभी ध्यान से सुनिएगा। तो आप लोग देख सकते हो कि कितनी साफ आवाज़ आ रही है, ठीक है गाइज। यहाँ पे मैंने क्या प्ले किया था, ट्रैवल। अभी सेम चीज़ मैं आईफोन XR में प्ले कर रहा हूँ, ठीक है गाइज।
यहाँ पे गाइस देख सकते हो आप लोग कितना फर्क दिख रहा है इस इतने बड़े आईफोन में। अभी साथ में मैंने दोनों प्ले किए हैं, ठीक है गाइस। तो इसकी आवाज़ काफ़ी लाउड है आईफोन 6s की, और इसकी नहीं है। यहाँ पे यही प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि गाइस प्रॉब्लम और भी कहीं पे है, ये मैं बताता हूँ आप लोगों को भी। सो गाइस ये तो बात हो गई यहाँ पे वीडियो एडिटिंग में जो म्यूज़िक पड़ा है वहाँ की। लेकिन जब इस फ़ोन में आप रील्स वगैरह देखते हो, यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो, तो वहाँ पे एक अलग ही फटी फटी आवाज़ आती है गाइस। ये प्रॉब्लम, ना ही ये मेरा फ़ोन पानी में गिरा है और ना ही इसके ऊपर कोई कार वार चढ़ी है, मैं मजाक करूँगा, इस पर कुछ भी नहीं हुआ है। ये बहुत कम फ़ोन यूज़ हुआ है, उसके बावजूद इस फ़ोन के इस स्पीकर में प्रॉब्लम आ गई। यहाँ पे ये प्ले ही नहीं होता, ये बजता ही नहीं, ये बजता है सिर्फ। और यहाँ पे आप अगर गौर से देखोगे तो कुछ खास प्रॉब्लम आपको दिख नहीं रही होगी। यहाँ पे सभी में, मेरे फ़ोन में ऐसे ही है। और इस 6s में सिर्फ एक स्पीकर है, उसके बावजूद ये कितना लाउड बज रहा है और कितना अच्छा बज रहा है। ये प्रॉब्लम मैं बताऊँ अगर कि जो है बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम ऐसी ही है। इस फ़ोन में आईफोन XR की जो वॉइस क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, इसके स्पीकर्स बहुत कम हैं। ये चीज़ मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैं कल ही क्रोमा जाके इस चीज़ को चेक करके आया हूँ। वहाँ पे नया मैंने फ़ोन उठाया और वहाँ पे मैंने साउंड में गया, और वहाँ पे साउंड में जाके मैंने जो चीज़ चेक की है वो भी सेम टू सेम थी। ये मैक्सिमम इसकी आवाज़ है गाइस, आप लोग देख सकते हो कितनी कम है। सो इस प्रॉब्लम, अगर आप अपने आईफोन में बहुत सारे गाने सुनते हैं, म्यूज़िक, और हर बंदा सुनता ही है यार, इसमें क्या कहने की बात है। तो यहाँ पे आप अगर इस फ़ोन को नया लेने जा रहे हो तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा गाइस। एक ये देखो, देख रहे हो, आवाज़ देख लीजिए आप लोग। यहाँ पे इस आईफोन 6s की देख लीजिए, और इधर देखो। यहाँ पे अगर मैं इसमें भी चेंज कर देता हूँ अगर, तो भी आप लोग देख लीजिएगा अभी कि बहुत ही कम आवाज़ आती है यहाँ पे। ओपनिंग वाली अगर मैं प्ले करता हूँ यहाँ पे, तो यही चीज़ मैं आप लोगों को मैं बताना चाह रहा था। तो ये चीज़ का फ़र्क आप लोग ध्यान में रखिएगा अगर आप आईफोन XR लेने जा रहे हैं, कि इसमें और कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ये प्रॉब्लम मुझे जो देखने को मिली वो आप लोगों तक मैंने शेयर कर दी कि इसके स्पीकर्स में ये प्रॉब्लम है, बहुत तेज़ नहीं बज पाएगा ये, तो ये प्रॉब्लम रहेगी। और रही बात आईफोन इस SE की, तो ये तो अपना एक बेस्ट डिवाइस है गाइस। इस प्राइस में स्विच ऑफ हो रखा है। तो यहाँ पे गाइस मैं आप लोगों को बता दिया कि इस आईफोन XR में क्या प्रॉब्लम है, आप लोगों को मैं बता दिया कि इस पे स्पीकर्स में सच में प्रॉब्लम है। अगर आप बहुत ज़्यादा गाने वगैरह सुनते हैं तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। सो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहें। सो गाइस मिलते हैं फिर किसी नई और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।